देहरादून की सड़कें लबालब। नितिन भाई आगे को जाते हुए। नितिन भाई आप इधर को मुड़ सकते हैं। कैसा लग रहा है नितिन भाई देहरादून की सड़कों में? सीवर लाइन की ये नहीं होने के कारण ये समस्याएं उत्पन्न हो जाती है, शहरी समस्याएं हैं। गांव के लोग शायद समझ नहीं पाएंगे इन चीज़ों को। इस समय हम डीएल रोड में हैं। कुछ बोलिए नितिन भाई।